नगर पोलाय कला क्षेत्र का सबसे बड़ा नगर होने के कारण यहाँ के साप्ताहिक हाट बाजार में ग्राहकी भी अच्छी होती है। वही गुरुवार को ईद व रक्षाबंधन के त्योहार का अंतिम साप्ताहिक बाजार होने के कारण व्यापारी अच्छे ग्राहक की उम्मीद लेकर आए थे, परंतु बारिश ने पूरे साप्ताहिक हाट बाजार को अस्त व्यस्त कर दिया। नगर में जहाँ एक और रक्षाबंधन त्योहार मनाने के लिए बहनों ने भाइयों की कलाई के लिए राखियाँ खरीदनी थी, वहीं पर मुस्लिम ईद की तैयारी कर रहा था। साप्ताहिक बाजार होने से नगर सहित आसपास के क्षेत्र से काफी संख्या में ग्रामीणों के द्वारा रक्षाबंधन व ईद की तैयारी के लिए सामग्रियां खरीदनी थी, परंतु जोरदार बारिश ने सभी की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। वहीं बारिश अधिक होने से जहां साप्ताहिक हाट बाजार लगता है, वहां पानी अधिक भरा होने के कारण नगर सहित आसपास के क्षेत्र के ग्रामीणों द्वारा खरीदारी नहीं की जा सकी, जिससे व्यापारी वर्ग में मायूसी छाई रही। वहीं मवेशी बाजार में भी बकरा ईद के कारण जितने महंगे दामों में बकरे की बिक्री होना था, उतनी तेजी दामों में नहीं देखी गई। न्यूज़ इंडिया 9 से मनोज विजयवर्गीय की रिपोर्ट।